लगभग 4 कैटेगरी 5। अभी मैं एक एक करते हुए आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले ये मॉडल है महिंद्रा का, महिंद्रा का ये मॉडल है, ये है 475 DI XP प्लस। पहले जो आता था 475 भूमिपुत्र मॉडल, वो XP नहीं था, मतलब एक्स्ट्रा पावर नहीं था उसमें, वो था 42 हॉर्स पावर का। अभी कंपनी ने क्या कर दिया है कि 2 हॉर्स पावर इसमें बढ़ा दिया, मतलब जो भी XP प्लस की गाड़ियाँ हैं उनमें 2-2 हॉर्स पावर की बढ़ोतरी हुई है। तो अभी यहाँ पे देखेंगे, आप इधर आइए, इधर देखिए, ये 1342 यानी कि 4 सिलेंडर का इंजन है यहाँ पे। ये फायरिंग ऑर्डर इसका दिया गया है 31342। इस तरीके से इसमें फायरिंग होती है। इसमें आपको 2975 सीसी मिल जाती है और काफ़ी अच्छा ट्रैक्टर है, मल्टीपर्पज़ के लिए इस्तेमाल होता है और काफ़ी ज़्यादा बिकने वाला ये ट्रैक्टर माना जाता है महिंद्रा का। तो इसमें आप देखेंगे 616 का आपको टायर मिल जाएगा नीचे की तरफ, फ्रंट टायर, और पीछे अगर बात करें तो यहाँ पे 13/6/28 का टायर मिलेगा आपको। ठीक है, इसी के साथ साथ अगर हम बात करें इसमें और भी बहुत सारी खूबियाँ हैं, अभी आपको मैं एक करके बताते हैं। यहाँ पर देखेंगे अगर गियर बॉक्स की बात करें तो इसमें 4 गियर्स दिए गए हैं, यानी 8 गियर टोटल मिला के दिए गए हैं और 2 रिवर्स के लिए, 8 गियर्स फॉरवर्ड और 2 गियर रिवर्स के लिए दिए गए हैं। हाई लो न्यूट्रल इसके साथ में, छोटा गियर है, हाई लो। आगे ये है महिंद्रा का 265 DI भूमिपुत्र पावर प्लस मॉडल। अभी क्या होता था, जो पावर प्लस से पहले जो गाड़ियाँ आती थी उसमें केवल भूमिपुत्र रहता था, यानी पावर प्लस। अभी इसमें पावर बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है, मतलब जो भूमिपुत्र मॉडल था उसमें 30 हॉर्स पावर था और जो अभी गाड़ियाँ हैं उसमें 35 हॉर्स पावर की आ रही हैं। मतलब ट्रैक्टर ये 35 हॉर्स पावर का इस टाइम में। इसमें 3 सिलेंडर का इंजन आपको मिलेगा, 132 करके इसका फायरिंग ऑर्डर है। और आपको टायर यहाँ पे 6/16 का फ्रंट टायर मिलेगा और पिछला 13/6/28 का टायर इसमें मिल जाएगा। बैटरी भी अच्छी खासी मिल जाती है इसमें, ये देखिए 80 एम्पियर आवर की बैटरी इसमें मिलेगी आपको। 2100 रेटेड RPM का है। आगे ये भी वही और प्लस, ये है 275 महिंद्रा का 275 DI XP प्लस है। काफ़ी ज़्यादा सेल होने वाला ये ट्रैक्टर है। इसमें 2235 सीसी लगभग मिलती है आपको और इसमें भी 3 सिलेंडर का इंजन आता है। इसमें भी आपको टायर जो है 616 का मिलेंगे फ्रंट का, और रियर का 13/6/28 का टायर इस पर भी मिलेगा आपको। गियर की बात करें तो गियर बॉक्स सब में सेम है, चाहे वो 475 मॉडल हो चाहे 575 हो, सब में सेम है। 8 फॉरवर्ड और 2 रिवर्स के लिए। आगे वो भी 275 मॉडल है, 616 का टायर उसमें भी लगा हुआ है और 13/6/28 का उसमें भी लगा हुआ है।